गाइस आपको हम बता रहे थे कि आज आपके लिए सरप्राइज़ रहेगा। आज हम अपने कैमरा की ऑडियो बाइक पर रिकॉर्ड करेंगे और देखते हैं कैसे इसका परफॉर्मेंस रहेगा। चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। और इसकी फ्यूल की जो है लाइट ब्लिंक करने लगी है। चलिए सबसे पहले तो हम इसमें फिलअप कराते हैं। और ये भाई तो नज़र ही नहीं उठा रहा। हाँ भाई बहुत होगा 400 घंटे ही फिर थे। सो गाइस फ्यूल अप हमने करा लिया है। अब इसको लेके चलते हैं हम थोड़ा हाईवे साइड। देखते हैं गाइस 100 पे कैसी आवाज़ आएगी। होप करता हूँ वॉइस जो है क्लियर आ रही हो बिल्कुल। बाकी देखते हैं अभी क्या रहता है क्या नहीं। थोड़ा स्पीड अप करते हैं इसको। हमने स्पीड जो 100 की हुई है। अभी देखते हैं कैसे आवाज़ आ रही होगी आपको। 120 पे चेक करते हैं। ऐसा तो विंड ब्लास्ट बहुत ज़्यादा है। होप सो आवाज़ जो है क्लियर आ रही हो। एक बार खींचते हैं बाइक को, चेक करते हैं आवाज़ कैसी रहती है। चेक कीजिए आवाज़ आ भी रही है नहीं मेरी। आप चेक कर सकते हैं, मेरी साउंड चेक करिए आप। 140 पे बाइक का लिमिटर लग गया था सेकंड गियर में। देखते हैं गाइस हमारे मोनो माइक AU400 की क्वालिटी, और जिस पे लगा हुआ है हमने बोया बाइक K4 का 3.5 mm टाइप C कनेक्टर, इस पे कैसा परफॉर्म कर रहा है। वैसे तो हमने इसको कल रॉयल इनफील्ड हंटर पे भी एक बार टेस्ट कर लिया है। उस पर तो हमारी जो है वॉइस क्लियर आ रही थी। अब ये बड़ा इंजन है बाइक का, इसकी जो है साउंड भी थोड़ी लाउड है, तो इस पर टेस्ट करते हैं कैसा रहेगा।
अब ये 2500 सीसी इंजन है तो इसके तो लाउड ही होगा, तो इस वजह से हमने इस पर टेस्ट करने का एक बारी सोचा कि इस पर टेस्ट करके अगर इस पर सही रहा हमारा कनेक्टर तो सही है, वरना फिर कुछ और देखते हैं हम जुगाड़, कैसे हमें अपनी वीडियो में ऑडियो रिकॉर्डिंग करनी है। बहुत पावरफुल बाइक है दोस्तों, ये बहुत पावरफुल। गियर कोई सा भी हो, बस आपको इसका एक्सीलरेट करना है। ये देखो आप 4th गियर है और देखो कैसे जाएगी। मीटर चेक कीजिए बस आप कैसे जा रही है, चेक करते हैं दोस्तों। चेक करो गाइस स्पीड, चेक करो गाइस। आप लोगों के लिए देखिए कितनी मेहनत कर रहे हैं हम। प्लीज़ चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। चलो भाई, गाइस पावर इतनी है बाइक के अंदर, बेहिसाब पावर है, बेहिसाब पावर। आप सोच भी नहीं सकते कितनी पावर है बाइक के अंदर। वेदर चेक करें दोस्तों, अब थोड़ा धीरे ही चलेंगे।